एक आवाज में कहा कि पाकिस्तान को पहलगाम के गुनाह की सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, जल्दी से जल्दी मिलनी चाहिए। नरेंद्र मोदी इस मामले में जो फैसला करेंगे, पूरा देश उन्हें सपोर्ट करेगा, उनके साथ खड़ा रहेगा। सभी पार्टियों के नेताओं ने, सभी धर्मों के लोगों ने आज यही कहा। जम्मू कश्मीर असेंबली में उमर अब्दुल्ला ने कहा कि पहली बार कश्मीर के हर गांव, हर गली से, हर मस्जिद से एक ही आवाज आ रही है, जिन लोगों ने दरिंदगी की वो इंसानियत के दुश्मन हैं, उन राक्षसों को धरती पर रहने का कोई हक नहीं है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अलावा पीडीपी, लेफ्ट और हुर्रियत के नेताओं ने भी पाकिस्तान को सबक सिखाने की बात की। आमतौर पर पाकिस्तान के साथ बातचीत की हिमायत करने वाले डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा, अब बातचीत की बात भी बेकार है। निर्दोषों का खून बहाने वालों को उन्हीं की भाषा में जवाब देना जरूरी है। आज असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि जिन लोगों ने मजहब पूछकर बेगुनाहों का कत्ल किया वो इस्लाम के दुश्मन हैं। भारत सरकार को दहशतगर्दी के अड्डे तबाह करके पाकिस्तान को उसकी औकात दिखानी चाहिए। लेकिन हैरानी की बात यह कि आज कांग्रेस के कुछ नेताओं ने ऐसे बयान दिए जो पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा को सपोर्ट करते हैं, जिनका इस्तेमाल करके पाकिस्तान भारत पर उंगली उठा रहा है। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर सिद्धरामैया से लेकर जम्मू कश्मीर में कांग्रेस के अध्यक्ष तारिक हमीद कर्रा और महाराष्ट्र में कांग्रेस के नेता विजय वट्टेटीवार तक कांग्रेस के कई नेताओं ने कहा, पाकिस्तान पर हमले की बात फिजूल है, पाकिस्तान से बात करनी चाहिए। आतंकवादी हमले में मजहब पूछकर हिंदुओं को निशाने बनाने की बात बेकार है, गलत है। पाकिस्तान की प्रोपेगेंडा मशीन ने कैसे कांग्रेस के इन नेताओं के बयानों को एक्सप्लॉइट किया, उनका इस्तेमाल किया, और दूसरी तरफ पाकिस्तान कितना डरा हुआ है, सरहद पर हालात कैसे हैं, ये सब आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जम्मू कश्मीर असेंबली में उठी आवाज की। आज सभी पार्टियों ने एक स्वर में कहा, पाकिस्तान देख ले, हम एक हैं। पहलगाम के आतंकी हमले का शिकार हुए लोगों को श्रद्धांजलि देने के लिए आज जम्मू कश्मीर असेंबली का स्पेशल सेशन बुलाया गया था। सभी पार्टियों के नेताओं ने 2 मिनट मौन रखकर दिव्यांग आत्माओं की शांति के लिए प्रार्थना की और इसके बाद सभी ने एक स्वर में पहलगाम हमले के विरोध में निंदा प्रस्ताव पारित किया, पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन को सपोर्ट करने की बात की। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि दहशतगर्दों ने नाम पूछकर, मजहब देखकर मासूम लोगों का खून बहाया और दावा यह किया गया कि यह दरिंदगी कश्मीरियों की भलाई के लिए की गई। उमर ने कहा, इससे बड़ा पाप कुछ नहीं हो सकता। उमर ने कहा, जिस तरह कश्मीर के हर बाशिंदे ने इस कायराना हमले की निंदा की, जिस तरह कश्मीर की आवाम सड़कों पर निकली, जिस तरह मस्जिदों से दहशतगर्दों के खिलाफ कॉल दी गई, उससे पाकिस्तान को समझ में आ गया होगा कि कश्मीर के लोग क्या चाहते हैं, कश्मीरियों के दिल में क्या है। उमर अब्दुल्ला ने कहा, दहशतगर्दों ने इंसानियत का कत्ल किया, इस्लाम की तौहीन की, कश्मीरी और कश्मीरियत को बदनाम किया, उन्हें इसकी सजा मिलनी ही चाहिए। हम में से कोई इस हमले के साथ नहीं है। इस हमले ने हमें अंदर से खोखला किया, लेकिन स्पीकर साहब, पहली मर्तबा 26 साल में मैंने जम्मू कश्मीर में किसी हमले के बाद लोगों को इस तरह बाहर आते हुए नहीं देखा। कठुआ से लेके कुपवारा तक शायद ही कोई शहर या गांव ऐसा जहां लोगों ने बाहर आके इस हमले की मजम्मत नहीं की, कहा कि ये मेरे नाम में नहीं हुआ, नॉट इन माय नेम। ये आपने जिसके लिए भी किया हो, मेरे लिए नहीं किया। मस्जिदों में जुमा नमाज से पहले 2-2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। जामा मस्जिद श्रीनगर, ये शायद बाकी मुल्क में
लोग इतना इस चीज को समझेंगे नहीं। आप और मैं समझते हैं ना, हम समझते हैं किसी हमले के बाद उस मस्जिद में 2 मिनट की खामोशी का मतलब क्या है। वाकई में पूरा देश इस मतलब को समझता है और पूरा मुल्क उमर अब्दुल्ला की भावनाओं के साथ है। और ये एक्सप्रेस करने में उमर अब्दुल्ला अकेले नहीं थे। जम्मू कश्मीर में लेफ्ट के अकेले विधायक मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने कहा कि पहलगांव में दहशतगर्दों का हमला सिर्फ हिंदुओं पर हमला नहीं था, ये पूरे हिंदुस्तान पर अटैक था। आतंकवादियों ने यह दिखा दिया कि उनका कोई मजहब नहीं होता, वो सिर्फ इंसानियत के दुश्मन है। अब हर हिंदुस्तानी का फर्ज है कि आतंकवादियों और उनके आकाओं को दिखा दे कि एक एक भारतीय एकजुट है और ऐसी कायराना हरकत का जवाब देना जानता है। ये धर्म खतरे वाला बात नहीं है, मजहब खतरे में पड़ा नहीं। खतरे में अगर पड़ा है हिंदुस्तान के रहने वाले लोग, शहरी हैं। खतरे में हम हैं, जम्मू कश्मीर के रहने वाले। एक टेररिस्ट के नजर में टेरर ही सब कुछ है। टेरर फैलाना, उसकी नजर में कौन मुसलमान है, कौन हिंदू है, कौन सिख है, कौन क्या है, वो नहीं है। कौन मरा, कौन मरा, मेरा मरा, हमारा मरा। आंसू का कोई रंग नहीं होता है, कोई धर्म और कोई मजहब नहीं होता। दर्द दर्द है। हम इस मुल्क के शहरी हैं, जिम्मेदार शहरी है। इस मुल्क की सलामती, इस मुल्क में रहने वालों की सलामती हम सब का धर्म है, हम सब का एक ड्यूटी है। ये एक मैसेज आनी चाहिए। अब मैं आपको महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी की बात सुनाता हूं। पीडीपी ने भी आज विधानसभा में पहलगाम हमले की निंदा की। उनकी पार्टी के नेता वहीद पारा ने कहा, पाकिस्तान ने इस तरह का हमला करके हमें बांटने की कोशिश की है, लेकिन जिस तरह से पूरा जम्मू कश्मीर इस हमले के खिलाफ सड़कों पर उतरा, उससे पाकिस्तान को समझ आ गया होगा कि उसके मंसूबे पूरे नहीं हुए। एक कम्युनिटी के लोग टारगेट किलिंग हुई है और सिविलियंस पे निहत्ते लोगों को मारा गया है। इसमें कोई बहादुरी की बात नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के खिलाफ है। और न सिर्फ इंसानियत के खिलाफ है, बल्कि कश्मीर में पहली बार आपने देखा कि इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पार्टी लाइंस, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ आइडियोलॉजीज, people across Jammu and Kashmir are coming out and condemning this act of terror, this act of violence, which is meant to divide us, which is meant to, they are trying to break us. But I think Kashmiris are coming out denouncing this act of violence. We stand with our nation. आज जम्मू कश्मीर के हर मोहल्ले में, गली कोचे में एक ही आवाज है कि जम्मू कश्मीर इसके साथ नहीं है। We stand with our nation and strong words में लोगों ने इसकी मजम्मत की है। उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर असेंबली में जो कहा, बाकी पार्टियों के नेताओं ने जो कहा, उसकी गूंज आज पूरे देश में सुनाई थी। असदुद्दीन ओवैसी ने पाकिस्तान को सबक सिखाने की बात कही और कड़े शब्दों में कही। ओवैसी ने कहा, यह बात तो पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान आतंकवादियों को पालता पोसता है, लेकिन पहलगाम में पाकिस्तान ने जो किया, उसके बाद पाकिस्तान के साथ किसी तरह के रहम की कोई जरूरत नहीं है। ओवैसी ने कहा कि पाकिस्तान के हुक्मरान जो ऊल जलूल बातें कर रहे हैं, वो ये भूल जाते हैं कि उनकी हैसियत मलेरिया की दवा बनाने की तो है नहीं और बातें एटम बम की कर रहे हैं। हमारे वतन में आकर आप जो इनोसेंट टूरिस्ट है, उनका समुदाय पूछकर, उनका रिलीजन पूछकर उनको गोली मारना, ये बदतरीन हरकत है। और पाकिस्तान इन चीज़ों को रोकना ज़रूरी है। पाकिस्तान ये समझना ज़रूरी है कि आप किस देश के खिलाफ ये कार्रवाई कर रहे हैं। उनका जो एनुअल बजट है, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का बजट उससे बढ़ के है। और वो लोग जो है, भारत से उनका टाइम आधा घंटा पीछे है। उन्होंने आधा घंटा पीछे नहीं है, उन्होंने 30 साल पीछे है भारत से। और वहाँ के जो पॉलिटिशियन जो ये
क्या बोलते, बड़बड़ापन बोलते ना, ये बकबक कर रहे हैं ना, मत करो ऐसा। आप ये ठीक नहीं है। आपके घर में आप इन शैतानों को पाल रहे हैं। आपके पास बलूचिस्तान का मसला है, आपका टीटीपी का मसला है, आप उसको देखो। आप क्या बना सकते हैं वहां पे? दवाएं नहीं बना सकते, मलेरिया की दवा नहीं बना सकते, तुम क्या बात कर रहे हैं आप? तो ये इस तरह के जो बातें कर रहे हैं लोग, ये ठीक नहीं है। ऑल पार्टी मीटिंग में पूरे अपोजिशन ने गवर्नमेंट को कहा कि आप एक्शन लीजिए, जो आप सही समझते, हम सपोर्ट करेंगे ताकि मरने वाले परिवारों से इंसाफ हो सके और ये दोबारा ऐसी हरकत नहीं होना। जम्मू कश्मीर के सबसे सीनियर और सबसे अनुभवी नेताओं में से एक डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी आज पाकिस्तान को आईना दिखाया। फारूक अब्दुल्ला ने कहा, अब तक वो पाकिस्तान के साथ बातचीत के हिमायती थे, लेकिन अब उन्हें भी लगता है कि बातचीत का कोई मतलब नहीं है, अब तो एक्शन होना चाहिए। वो जबरदस्त अफसोस है हमें कि हमारा पड़ोसी आज भी नहीं समझता कि उसने इंसानियत का कत्ल किया है। अगर वो ये समझता है, इससे हम लोग पाकिस्तान में चले जाएंगे, उनकी इस गलतफहमी को दूर करना चाहिए। हम जब 47 में उनके साथ नहीं गए, आज क्यों जाएंगे? मैं हर वक्त डायलॉग को फेवर करता था, मैं हर वक्त चाहता था कि बातचीत हो, मगर बताइए उन लाशों के को क्या कहेंगे और उनके घर वालों क्या कहेंगे कि हम बात करेंगे? क्या ये इंसाफ है? आज भारत चाहता है, वो नहीं, बालाकोट नहीं, आज भारत चाहता है कि ऐसी बात हो कि इसके बाद कभी ऐसी चीज ना हो। जो बात फारूक अब्दुल्ला ने कही, जो बात असदुद्दीन ओवैसी ने कही, जो बात उमर अब्दुल्ला ने कही, वही हर हिंदुस्तानी के दिल की आवाज़ है। इस वक्त पूरा मुल्क, सभी पार्टियों के नेता, मौलाना और आम मुसलमान भी पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन की मांग कर रहे हैं। इसमें कोई डिवाइड नहीं है, इसमें कोई हिंदू मुसलमान नहीं है। कांग्रेस के बड़े बड़े नेताओं ने भी इस मुद्दे पर सरकार को खुलकर सपोर्ट किया है। ऑल पार्टी मीटिंग में पाकिस्तान के खिलाफ सॉलिडेरिटी दिखाई, प्रधानमंत्री को एक्शन लेने को कहा, लेकिन पाकिस्तान का मीडिया राहुल गांधी का बयान नहीं दिखा रहा, मल्लिकार्जुन खड़गे की बात नहीं सुनवा रहा। पाकिस्तान अपने प्रोपेगेंडा में कांग्रेस के उन नेताओं के बयानों को हवा दे रहा है जो भारत सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, पाकिस्तान पर हमले को गैर ज़रूरी बता रहे हैं। मैं आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स दिखा देता हूं। पाकिस्तानी चैनल्स पर कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर सिद्धरामैया का, महाराष्ट्र में विपक्ष के नेता विजय वट्टेटीदार का, मणिशंकर अय्यर का, कर्नाटक सरकार के मंत्री आरबी तिमारपुर का, हिमाचल के मंत्री चौधरी चंद्र कुमार का, जम्मू कश्मीर कांग्रेस के अध्यक्ष तारिक हमीद करा का बयान ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह चलाया जा रहा है।